जो मालिक दिया है। इसमें लगा दीजिए एक प्लेट। ठीक है, लगा देते हैं आपको। खा लेते हैं बैठ के। खा लीजिए 2 पीस, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए फाइनली ये देखिए ड्राइवर साहब लगा रहे हैं इधर से मटन। काफ़ी बस चावल थोड़ा सा ही रहने दीजिए, आपका मटन ही अच्छा लग रहा है, मटन ही खाएंगे 2 पीस। चावल अच्छा नहीं है? हाँ मस्त है। तो बोल रहे मटन अच्छा लग रहा है। नहीं चावल ही बढ़िया है, लेकिन मटन चावल खा लेंगे तो मटन कैसे खाएंगे? वो ठीक है, तो खाना खा के जाइए, घर से खाए देखिए आपको खिला के भेजेंगे हम। 2 पीस दीजिए, सिर्फ 2 पीस बस, थोड़ा सा ग्रेवी दे दीजिए। देखिए ये देखिए कितना अच्छी है। मस्त है। खाइए। क्या क्या डाले हैं इसमें? बहुत सा मसाला डाले हैं, जीरा गोलमरीच गरम मसाला और पाउडर डाले हैं, सब कुछ से डाल दिए ना? हाँ सब डाले हैं मसाला। ओहो, तो आप तो देख रहे हैं कैसा टमाटर डाल दिए।